जोहार। मेरा नाम गंगाराम पैकरा है। मैं चौपाल संस्था के कार्यकर्ता हूँ। हम लोग सरगुजा ज़िले में कुछ इंटीरियर गांव हैं जहां सरकार आज भी बिजली नहीं पहुंचा पा रही है। ऐसे गांव में पहुंचाने की प्रयास कर रहे हैं सोलर लाइट के माध्यम से। रेमला एक गांव है, लोसगा पंचायत के अंतर्गत आता है। ये लखनऊ विकासखंड के अंतर्गत में है और ये अंबिकापुर से लगभग 50 किलोमीटर दूर में है। यहाँ पर रेमला गांव के अंदर में एक आश्रित उसका मोहल्ला है, वो खिरखिरी पहाड़, जिसमें अभी तक सरकार बिजली नहीं पहुंचा पाई और वहाँ पंडो जनजाति के लोग रहते हैं। बिजली नहीं पहुंचने के कारण वहाँ पर बच्चों की शिक्षा में काफ़ी दिक्कत है, पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं और ख़ासकर महिलाएं सुबह सुबह या भोर में मजदूरी करने जाने से पहले या करके मजदूरी करके वापस आते हैं। उस समय धान वगैरह होता है जिसकी कुटाई करते हैं, समय निकाल के बहुत सारी चटाई भी बनाते हैं, तो लाइट के अभाव में वो सब नहीं कर पाते हैं। तो ये इस सब बात को ध्यान में रखते हुए वहाँ लाइट पहुँचाने के बारे में प्लान बनाया गया और जो सोलर लाइट को मरम्मत करने के लिए उस गांव के लोगों को ही ग्रामीण इंजीनियर तैयार किया गया, जिसको हम लोगों ने राजस्थान के बेयरफुट कॉलेज तिलोनिया में हम लोगों ने भेजा और पहाड़ के 50 परिवार के बीच पे एक महिला को भेजा। 6 महीना उन्हें सोलर बनाने की ट्रेनिंग लिया और वहाँ से वापस आए। आज उस गांव में पूरा गांव को 70 सोलर दिए हैं और 70 परिवार को, और हर घर में सोलर है, हर घर में लाइट है। और जब सोलर बिगड़ता है तो महिलाएं बनाती हैं। हर एक परिवार 50 रुपया मंथली वहाँ जमा करता है और उस 50 रुपया जो इकट्ठा होता है उसके लिए खाते खोले गए हैं, खाते में जमा होता है और उससे पैसा निकाल के उस सोलर इंजीनियर हैं, जो ग्रामीण सोलर इंजीनियर हैं, उसको 1000 रुपये पर मंथ गाँव वाले देते हैं। और थोड़ा बहुत कुछ टूल्स ख़राब होता है तो उससे खरीद के वो महिलाएं बनाती है। मतलब वहाँ की सोलर का पूरा मैनेजमेंट कह सकते हैं पूरा गांव वाले मिलके कर रहे हैं। और आज कुछ परिवार तो सिलाई मशीन भी चलाती हैं। वहाँ पे धान को कूटने बड़ा आसान हो गया है और काफ़ी अच्छा उन लोग अपना प्रकाश आने पर सुखी हैं।